Hello everyone. Welcome to Vartha session of Indian Institute of Craft and Design. I am Shumita Chaudhary, Associate Professor of Optometrial Department. I'm happy to introduce Ms. Radha Kumari from Madhubani District, Bihar. I came across to Radha few days before when I was searching for visiting faculty for the optometrial department to teach some craft. So when she conducted the module, and she was the first time associated with the IICD as an artisan, after having lots of conversation with her, so I found her very young entrepreneur, very enthusiastic, and very much talkative as well, and a quick learner, of course, and overall a very good-hearted, lovely lady with lots of dreams. So before handing over to Radha, I like to give little bit hints about the sikki. So sikki is a grass, and it's also known as a golden grass, and it grows in UP, Bihar, and Odisha. And it is generally, this grass grow up to the near to the river side or the pond. Actually, this kind of grass needs moisture. So Radha and her family are practicing this craft traditionally, and its art has handed down from generation to generation. And according to them, it is near about 400 years there this craft is practicing. And earlier it is has to practice for their daily chores and all daily little items, but now it is commercialized. And her mother, Sudhira Devi, Mrs. Sudhira Devi, she is state award and national awardee, and her father also state award winner. So and Radha completed her BA graduation, and she take the classes and take the participate in different trade fairs in Delhi, and then she also does a workshop. Already she visited Bhubaneswar Kalinga Institute, and then CCRT office in Udaipur, and then Banaras, Patna, and several places she already been through. And now Radha, welcome to the Vartha session. Radha, aapko Vartha session, IICD ke Vartha session mein aapko welcome karti hu. To Radha, aap aapki thoda parichay de aur aapki family ke bare mein kuch bataye. Main Radha Kumari, IICD के जितने भी सदस्य हैं, आप सभी को मेरा नमस्कार, और मुझे लाइव के माध्यम से जितने भी लोग देख रहे हैं, आप सभी को मेरा नमस्कार, और आप सब अपना कीमती समय दे करके मेरी जो परंपरा कला सिक्की कला है उसकी बारीकी से आप लोग जान रहे हैं, वो उसके लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं ये कहना चाहती हूँ, जो आज जो मैं आप लोगों को लाइव के माध्यम से सिक्की कला की जानकारी दूंगी, उसमें हमारा जो भी प्रोडक्ट है ज्यादा यूजफुल है और डेकोरेटिव भी सामान है,
हमारी यही उम्मीद है कि हमारा जो प्रोडक्ट है आप लोगों को काफी पसंद आए, और दीपावली के लिए आप लोग लेना पसंद करें। और मैं अपने फैमिली परिवार के बारे में परिचय दे रही हूँ। मेरे घर में कुल 10 लोग हैं। मेरे दादी माँ है, मम्मी पापा है, बड़ी मम्मी है, भाभी है, भैया है और एक छोटी बहन है। मेरे मेरे मम्मी सुधीरा देवी है, जिनको सिक्की कला से राष्ट्रीय पुरस्कार और राज्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और मेरी मम्मी बहुत सारे महिलाओं को सिक्की कला की प्रशिक्षण दी है, ताकि ये जो मेरा ट्रेडिशनल कला है, इस कला के माध्यम से महिलाएं आत्मनिर्भर बन सकती हैं और अपनी फैमिली का, बच्चे का वो सिक्की से कमा के उनको अच्छी शिक्षा दे सकती है। तो इसीलिए मेरी मम्मी बहुत जगह जाके भी ट्रेनिंग दी है, और गांव में भी महिलाओं को, बहुत सारे महिलाओं को ट्रेनिंग दी है। मेरे पापा है श्री चंद्र कुमार ठाकुर, जिनको सिक्की कला से राज्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। पापा भी बहुत जगह जा करके अपने सिक्की पेंटिंग के बारे में ट्रेनिंग दिए हैं। और मेरे भाई है कृष्ण कुमार ठाकुर, जिन्हें भी आपको जिला में सिक्की पे उनको भी अवार्ड मिला हुआ है, और वो भी पढ़ाई के साथ अपना सिक्की कला का काम कर रहा है। मेरे भाई और छोटी बहन है, वो भी काम कर रही है। और मेरी बड़ी मम्मी, भाभी, सब लोग, हम लोग इसी सिक्की कला को आगे बढ़ाने में लगे हुए हैं, और महिलाओं को भी जोड़ते रहते हैं और जोड़ने का कोशिश करते हैं। अब राधा थोड़ा सा आपके बारे में बता। मैं मेरा नाम राधा कुमारी हुआ, और मैं BA तक पढ़ाई की हूँ। और पढ़ाई करते करते मैं 2010 से ही सिक्की कला की काम करती आ रही हूँ। इस काम में हमारा इंटरेस्ट तब आया क्योंकि ये था कि ट्रेडिशनल वर्क तो चलता ही आ रहा था, ज्यादातर ये शादी विवाह के लिए प्रोडक्ट बनाया जाता था। और क्या था कि इसका धीरे धीरे डेवलप हुआ और फैशन में भी आ गया, फैशन में लोग इसका यूज करने लगे ज्यादातर। अब क्या है कि आभूषण भी बनने लगा इसका, तो वो उसके लिए भी लोग यूज करते हैं, और बहुत सारे इसका डिमांड भी आता रहा। तो उस हिसाब से फिर ये हम सिक्की में चले आए, क्योंकि हमारा यही था, जो मेरा ये सिक्की जो कला है ना, वो देश में तो है ही और इसका विदेश में भी और हो। तो इसीलिए फिर हम अपना सिक्की में आ गए और सिक्की का काम कर रहे हैं मैम। बहुत बढ़िया। तुम अब जो सिक्की है वो सिक्की का मतलब जी मैम, कैसे आप लोगों के गांव में कैसे इसका प्रचलन हुआ? मतलब ये जो सिक्की आप आर्ट जो बना रहे हैं, जैसे आपकी मम्मी को आपने देखे हैं या आपने अपने दादी को देखे हैं, तो वो क्या जी। कि ये सिक्की क्राफ्ट कब से ये गांव में आए हैं और कितना दिनों से ये वाला प्रैक्टिस हो रहा है, और फिर सिक्की का आप थोड़ा सा प्रोसेस भी बताइए इसमें, मतलब कैसे क्या करते हैं आप इसका? हाँ जी। मैम इसका तो ये जो काम चलता आ रहा है, ये तो पीढ़ी दर पीढ़ी चलता आ रहा है। इसका क्या है खासियत, मिथिलांचल में जितने भी घर है ना, सब घर में ये काम होती है, सबको ये जानकारी है जो सिक्की का ये सामान बनता है। और इससे क्या है कि मेरा गांव इस कला से फेमस है, तो मेरे गांव में ये मार्केट के तरह काम हो रहा है और सब लोग उस हिसाब से कर रहे हैं। तो ये इस मिथिलांचल में सब घरों में ये काम चलता आ रहा है, और हमारे गाँव में यही है जो इसका मार्केट के हिसाब से काम चल रहा है। और इसकी ये है, जो ये आपको ये प्रोडक्ट है, ये शादी विवाह के लिए इसे पनवट्टी बोला जाता है, ऐसे। हाँ, तो ये अच्छा ज्यादातर के, हाँ, यही प्रोडक्ट, ये ट्रेडिशनल वर्क हो गया, जो कि ये शादी विवाह के लिए शुभ है, उसके लिए जाता है। ये कछुआ हो गया आपका, वो साथ में जो दिया जाता है उसके लिए, ये मछली हो गए, हाँ, और ये
बॉक्स है, ये जो चार प्रोडक्ट है ना, ये हमारा मिथिलांचल का, ये शुभ माना जाता है, क्योंकि बेटिया की जो शादी होती है ना उसके लिए हाँ ये शुभ मान करके दिया जाता है। तो इसके लिए सभी घर में ये काम होता है। अच्छा, अभी जो इसमें अब जो वो सब लोग, हाँ जो रंग आपने यूज किया है, ये रंग वो ट्रेडिशनल रंग ही है? हाँ ये ट्रेडिशनल रंग है मैम। अच्छा, बहुत सुंदर, बहुत अच्छा। ये हाँ, ये सिक्की आप, मतलब ये वाला जो घास है, ये आप कहाँ से लेके आते हैं? मैम हम लोग खरीदते हैं ये सिक्की ग्रास, महिलाएं लोग इसको, वो लोग अपना, ये तो होता है आपको नदी के किनारे, फिर वहां से वो लोग जा करके निकालती है, फिर उसे धूप में सुखाती है, ये पूरा राउंड रहता है तरह। है आपके पास? हाँ अच्छा हाँ हाँ ये हाँ पूरा इस तरह राउंड रहती है। हाँ तो फिर इसे दो पार्ट में किया जाता है इस तरह से। जी अच्छा, इसको बीच में से डिवाइड किया जाए फिर? हाँ दो पार्ट में किया जाता है। फिर उसके बाद क्या होता है कि धूप में सुखाया जाता है। धूप में सुखाने के बाद वो लोग अपना सेप से रख लेती है, फिर केजी के हिसाब से हम लोग खरीद लेते हैं। अच्छा, और फिर ये वाला जो घास है, ये कब काटते हैं? पता कैसे चलता है कि ये अभी काटने का टाइम हो गया? जैसे ये इसका सीजन होता है मैम, कौन सी सीजन में काटा वर्षा जाता ऋतु है? के बाद ना, ये प्राकृतिक, ये जुलाई अगस्त, जून जुलाई अगस्त 3 महीना में इसकी खेती हो जाती है। और इसका ये है कि जब वर्षा ऋतु होती है ना, तो उसके बाद ये प्राकृतिक की देन है, ये सिक्की का उत्पन्न हो जाती है। अच्छा, अपने आप उग जाती है, किसी को लगाने का जरूरत नहीं पड़ता, बोने की जरूरत नहीं पड़ता। नहीं क्योंकि जहाँ पे होता है ना वहाँ पे उसका फैल जाता है, जैसे एक पेड़ हुआ तो फिर धीरे धीरे फैल जाता अच्छा, और फिर इसका आप थोड़ा सा प्रोसेस बताइए, जैसे आप अगर कुछ बनाना चाहते हैं तो आप ये मार्केट से आप लेके आ गए, फिर उसके बाद आप क्या करते हैं? है। इसका प्रोसेस ये है मैम, हम तो इसे नेचुरल लाए, नेचुरल में आपको ये हाँ ऐसा है, अगर हमें नेचुरल प्रोडक्ट का ऑर्डर आ गया तब तो कोई इसमें कलर करने की जरूरत नहीं है हमें। अगर हमें कलर का डिमांड आया तो इसमें हम विभिन्न विभिन्न रंगों का कलर करते हैं इस तरह। अच्छा, तो ये कलर आप कहाँ से लेके आते हैं? ये कलर हाँ उधर मिलता है या आप मार्केट से खरीद के लेके आते हैं? कलर हम लोग को डिस्ट्रिक्ट में अवेलेबल हो जाता है सिंथेटिक कलर, वो कलर हम लोग यूज करते हैं। अच्छा, मतलब गर्म पानी में ये कलर डाल देते हैं, थोड़ा नमक डाल के, फिर ऐसे सिक्की को डाल देते हैं, फिर जब उबल जाता है उठा के सुखा। हाँ इसमें, हाँ, इसको कलर करने का टेक्निक ये है कि ये जो पानी खौल जाएगा उसमें फिर कलर देंगे, तो पानी और कलर जो पकड़ लेगा तब उसमें हम सिक्की को भिगा भिगा करके, जब पूरा पकड़ जाएगा सिक्की में, तब फिर उसके बाद हम धूप में सुखाने के बाद फिर उसे हम रख लेते हैं, अपने हिसाब से काम करते हैं, सालों भर के लिए रख सकते हैं। अच्छा, और ये कलर पक्का कलर होता है? जैसे इसके बाद अगर कोई टोकरी बनाए तो फिर पानी में उसका यूज हो रहा है तो ये कलर निकलता नहीं है? नहीं कलर नहीं निकलता है। अच्छा, तो और बताओ, ये जो सिक्की आपने जो बनाया है अभी, जैसे कि आपके पास सिक्की वाला ये आ गया है, तो ये आपके गांव में जैसे प्रैक्टिस होता था, वो मतलब कैसे प्रैक्टिस हुआ और कॉमर्शियलाइजेशन कैसे हुई? मतलब मार्केट में कब से बेचना, पहले तो बेचते नहीं थे, पहले तो घर का काम में ही यूज होता था, फिर वो सारी चीज कहाँ हाँ से हाँ आया, वो चीज कैसे हुई? घर के काम में ही यूज होता था मैम। इसमें क्या हुआ कि धीरे धीरे बहुत सारे महिलाएं करने लगी, तो फिर हमारे गांव में जो करने लगी, तो फिर इसमें एक दीदी थी हमारी बिंदेश्वरी देवी, तो जिनको राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है आपको 1969 ईस्वी में, तो जब उनको राष्ट्रीय पुरस्कार सम्मानित हुआ तब उसके बाद ये कला ना और बढ़ गई, और इसमें बहुत सारे प्रोत्साहन भी मिले और भी महिलाएं लोग इससे जुड़ी, तो तब से क्या हुआ इसका मार्केट और भी मिल गया और काफी सारे महिलाएं उसमें इन्वॉल्व होने लगी, जो नहीं इसमें हम जुड़ के अपना काम कर सकते हैं और कुछ इनकम हो सकता है।
तो तब से ये चलता आ रहा है। और क्या है इसमें कि बस मंत्रालय हम लोग का है, तो उसे भी एग्जीबिशन वर्कशॉप मिल जाता है, उसी तरह अपना वो डेवोटेशन एग्जीबिशन दिखाने का जाने का उसी सब के माध्यम से मिला। फिर आपको जीविका हो गया जियो से, और ये उपेन्द्र महारथी शिल्प अनुसंधान संस्थान पटना का है, तो उसी सब से धीरे धीरे हम लोगों को कुछ ना कुछ हेल्प मिलता गया और फिर अपना आगे बढ़ते गए इस तरह। मैम अच्छा, तो आप तो थोड़ा काम आपका दिखाना चाहोगे, कैसे आपका काम हो रहा है, करते हैं? हाँ, काम दिखाएंगे मैम। ये हम बास्केट बना रहे हैं, हाँ, इसका क्या है, ये जो बनाने का है ना, ये आपका मेन इसमें औजार जो है ये टेकुआ है, इसी से बनता है, और इसमें अच्छा, और अदर टूल्स की उतनी जरूरत नहीं होती है, काटने उतने के लिए कैंची पिलास रखते हैं, लेकिन ये जो है टेकुआ से ही बनता है। ये फिर आप किसी के ऊपर में लपेट रहे हो ना सिक्की को, तो बीच में क्या चीज है जिस सिक्की लपेटा जा रहा है? हाँ, इसमें हम ये सिक्की का काम कर रहे हैं, ये आपको ये एक कलर दिया हुआ है ना, इसमें और एक कलर देंगे। अच्छा, ये किस काम के हाँ, लिए बॉर्डर आएगा का ये काम वाला? कर रहे हैं अभी, ये अच्छा, ये प्रोडक्ट किसके काम? हैंगिंग के लिए है। हाँ, अच्छा, ये प्रोडक्ट है हैंगिंग के लिए। हाँ, और ये टेबल पे फ्रूट के लिए भी यूज कर सकते हैं अच्छा इस तरह, गिफ्ट देने के लिए भी, दीपावली के लिए उसमें भी यूज आ जाएगा। अच्छा ये जैसे सिक्की को आपने तोड़ तोड़ के रखा था, उसी को ही आपने लेके फिर उसके ऊपर से आप उसको हाँ, कॉयल करते इस जाएंगे? हाँ, ओके, हाँ ये जो कलर है ना, इस तरह। हाँ हाँ तो ऐसे आप जोड़ते हाँ जाएंगे और भी, जोड़ते। हाँ इसी तरह, हाँ इसी तरह जुड़ेगा, और मेरी मम्मी भी काम कर रही है, वो भी दिखा देते हैं आपको। हाँ प्लीज दिखाइए। अच्छा, आपके घर पे इतना लोग काम कर रहे हैं। अच्छा, आपका मम्मी क्या? हाँ, सुधीरा देवी? जी वो जी जी दुल्हन डॉल बना रही। दुल्हन, हाँ दुल्हन बना रही है मैम। तो ये कुछ चित्र देख के बनाते हैं या ऐसे दिमाग में उनका आइडिया आ जाता है, कैसे आप सोचते हो? ऐसा होता है मैम कि अगर हम कोई पीस बनाए तो फिर बनाते बनाते भी ये हो जाता है कि नहीं, हम कुछ ऐसा करेंगे तो और अच्छा रहेगा, तो उस हिसाब से सोचते रहते हैं। अगर फिर मन में आ जाता है कि नहीं ये बनाएंगे, तो अगर वो बनाते हैं तो वो पीस अच्छा निकल के आता है, और हमें आइडिया बाहर से मिल जाती है, डिजाइनर लोग हमें देते हैं कि आप इस तरह के बनाते तो अच्छा होता, तो उससे भी हम लोग काम करते हैं, तो वो भी अच्छा आ जाता है पीस प्रोडक्ट निकल के। अच्छा, तो फिर ये जो बना रहे हैं वो पहले फिर पेंसिल पेन के साथ पेपर के ऊपर ड्रॉ कर लिया था या ऐसे ही बना नहीं रहे? मैम, नहीं, इसमें ऐसा है मैम कि इसमें ड्राइंग की जरूरत नहीं रहती है, इसका जो बनाने का है ना आपको, तो ये हाँ यहाँ हाँ से स्टार्ट हुआ है। हाँ, हाँ हाँ इसका यहाँ से स्टार्ट किए हैं, फिर बुनते बुनते यहाँ आए हैं, इसी तरह फिर ये यहाँ इसका नीचे का बनेगा, पाँव बनेगा तो यहाँ खत्म हो जाएगा, इसका वही है कि स्टार्टिंग हम यहाँ से किए हैं और इस तरह आ गया है। अच्छा, इसमें ड्राइंग की जरूरत नहीं होती है, इसमें बनाते बनाते वो आकार का पता चल जाता है कि हमें कैसा आकार में लाना है ये। हाँ, ये जो कान और बना, यहाँ ये कान जो है, कान जो है हाँ, या इसी के साथ ही कान बन गया है? नहीं मैम, ये अलग से ज्वाइंट किए हैं, कान का शेप में बना करके, ये नाक भी है ना, ओके, तो नाक भी हाँ अलग, हाँ अलग से, हाँ अलग से हाँ बना अच्छा करके इसमें, जी इस तरह। जी, इसमें वो गले का हेयर, कान का नेकलेस, ये सब अभी ऊपर से देंगे, फिर वो घूंघट देंगे दुल्हन का, इस तरह अच्छा, जी। अति अति सुंदर। और कुछ दिखाना चाहेंगे? हाँ मैम, वो बैंगल्स बन रही है, तो बैंगल्स भी हम दिखाना चाहेंगे। हाँ
ये बैंगल्स का काम चल रहा है इससे। हाँ, हाँ इसी तरह इसमें ये हम सीप ले लिए हैं बैंगल का। हाँ हाँ, इस पे ये हाँ रेड और नेचुरल का कलर कॉम्बिनेशन हम किए हैं, और इसी अच्छा तरह ये पूरा बन के इस तरह ये पूरे क्लीन आ जाएंगे। अच्छा ये चोरी हो गया, नमस्ते नमस्ते। ये मैम हम इसका ट्रे बना रहे हैं, इसमें ये हाँ ऐसे रहेगा। हाँ, हाँ इसमें हम सीसा सीसा और प्लाई यूज करेंगे, तो इसके लिए ये हम अच्छा बनाए हैं जी। ठीक है। तो ये मतलब फोटो फ्रेम भी बन सकता है ना? हाँ, बनता है फोटो फ्रेम। और मैम, हाँ, सिक्के पेंटिंग का भी हम आपको दिखाएंगे। जी हाँ, उसका भी हम दिखाते हैं। सिक्की प्रोडक्ट तो आप लोगों का ट्रेडिशनली हो गया, तो ये सिक्की जो जी पेंटिंग मैम, पेंटिंग फिर कब से शुरुआत हुआ? ये भी पहले से होता था या ये अभी शुरुआत हुआ है हाल ही में? नहीं मैम, क्या था कि ये तो ट्रेडिशनल वर्क था ही, तो इसमें क्योंकि मेन पेंटिंग हमारे पापा करते थे, मिथिला पेंटिंग, तो पापा ये सोचे जो जब हम मिथिला पेंटिंग कर रहे हैं तो हम सिक्की से ही काम करें, तो फिर सिक्की से कुछ कुछ प्रोडक्ट बनाने लगे। कुछ कुछ प्रोडक्ट बनने के बाद वो प्रोडक्ट का काफी सारा ऑर्डर भी आया, लोग खूब पसंद भी किए, तो इसी तरह हम प्रोडक्ट नया नया बनाते गए, और कुछ कुछ डिजाइनर लोग भी हमें आइडिया दिए, उनसे भी हम सीखे, और उसी तरह हमारा ये प्रोडक्ट चलता आ रहा है तब से, और काफी सारे प्रोडक्ट सेल हो जाता है मैम। कौन कौन से डिजाइनर्स आपको मतलब आइडिया देते हैं, आप बता पाएंगे कोई परिचय कैसा क्या मैम, डिजाइन? आपने कहा ना कि बहुत डिजाइनर्स लोग आपको आइडियाज भी देते हैं, तो हम नाम जानना। हाँ, तो हमें एक सनी गुप्ता जी है, वो भैया भी हमें बहुत सारे आइडिया देते हैं कि आप ये बनाते तो वो अच्छा रहता, तो फिर हम वो करते हैं तो वो अच्छा पीस बनता है, और मार्केट में भी काफी सारे लोग पसंद करते हैं। मेरे भाई है कृष्ण कुमार ठाकुर, वो जो भी सिक्की का पेंटिंग बनाते हैं, जो भी पीस बनाते हैं, वो काफी खूबसूरत निकल के आती है, वो पीस बहुत सारे लोगों को पसंद आता है और वो ज्यादा सेल होता है। उसके काम में वो खूबसूरत है कि वो कोई भी पीस बनाता है तो उसकी फिनिशिंग भी बहुत अच्छी आती है, और लोग भी बहुत सारे पसंद करते हैं, तो वो दिखाइए प्रोडक्ट भी हम फिर। आपको दिखाना चाहते हाँ हैं, हाँ वो जरूर प्रोडक्ट भी जरूर हम आपको देखना दिखाना चाहेंगे। चाहते हैं। हाँ, राधा कृष्ण, अच्छा ये आपका ये पेंटिंग। राधा कृष्ण है मैम। हाँ, ये मैम, ये प्रोडक्ट का बहुत सारे डिमांड आता है, ये पीस हमारे पास स्टॉक नहीं रह पाता है, अच्छा ये छोटे छोटे टुकड़ा सिक्की का, छोटे छोटे हाँ टुकड़े को जोड़ जोड़ के बनाते हैं, इसके पीछे क्या है? पीछे नहीं क्या है, कपड़ा है या कोई प्लाई बोर्ड है? मैम, प्लाई है, प्लाई नहीं है, ये चार्ट पेपर है, उस अच्छा पे चार ये काम पेपर किया गया। पहले तो हाँ, पहले तो है। ड्राइंग कीजिए, फिर उसके बाद हाँ, फिर और डिजाइन के हिसाब से उस सिक्की को कट कीजिए, उस हिसाब से फिर बनाते हैं, जहाँ जो डिजाइन है बॉर्डर के अच्छा हिसाब से। जी और ये जी क्या गोंद क्या यूज किया है, फेविकॉल क्या यूज किया है इसमें? नहीं मैम, फेवी बॉन्ड यूज किए हैं। अच्छा फेवी बॉन्ड यूज किया है, ठीक हाँ, है। रुको, जरूर रुकने दीजिए। बहुत ही अच्छा। अभी हम आपको ये मिथिलांचल का कोवर हम दिखा रहे हैं आपको मैम, ट्रेडिशनल क्या बोलते हैं वर्क इसको? में हम लोगों का कोवर, हम लोगों का ये मिथिलांचल का, शादी में तो ये शुभ है, सब लोग उपयोग करते हैं, और ये मिथिलांचल का ट्रेडिशनल वर्क हो गया कोवर। अच्छा ये शादी के टाइम पे देते हैं, किस लिए देते हैं? इसमें वो शादी से जुड़ा हुआ है मैम, इसमें जो आपका मोर है, बांस है, कछुआ है, मछली है, ये इसका शुभ है, पार्वती जी है, शंकर जी है, फिर वो
गौरी पूजते हुए, वो है दूल्हा दुल्हन है। इसमें वो शुभ है जो दूल्हा दुल्हन है उसका आयु के लिए, और वो मोर है, ये सब शुभ माना जाता है उसके लिए मैम, ये यूज होता है। और वो सब लोग अपना वो कोबर में उसका पूजा किया जाता है शादी के दिन। ओके बहुत ही अच्छा। हाँ, वो दुर्गा माँ हम दिखाते हैं सिक्की से बना हुआ। इसमें भी आप ज्यादा कलर नहीं यूज किया है ना, इसमें बस ओनली नहीं मैम, हाँ, ये नेचुरल नेचुरली। इसमें क्या खासियत है मैम, अगर हम फ्रेमिंग में, ये तो फ्रेमिंग लगा के ही रखते हैं, इसमें यह है कि गोल्ड की तरह दिखता है, जितना पुराना होगा उतनी इसकी खूबसूरत और बढ़ेगी। इसकी यही कलर अच्छी है, नेचुरल कलर ही अच्छी है ये। और बैकग्राउंड तो मुझे सारी ब्लैक ही दिख रहा है, काला रंग ही ज्यादा यूज किया है ना। हाँ, कलर भी यूज करते हैं लेकिन ज्यादातर यही है, लोगों को भी पसंद आता है। अगर कोई हमें ऑर्डर दे दिए कि नहीं हमें बैकग्राउंड रेड चाहिए, तो फिर हम रेड बना के देते हैं। अच्छा नहीं, जो पीछे जो बैकग्राउंड है वो आपका काला ही रहता है और दूसरे कलर भी आप यूज करते हैं पीछे जो नहीं पेपर करते हैं, करते हैं। हाँ करते हैं वो, हाँ कार्डबोर्ड जो है ना वो दूसरे कलर में भी यूज करते हैं, लेकिन ज्यादा यही लोग पसंद करते हैं, तो इसीलिए हम लोग इसी तरह बना करके रखते हैं। अच्छा, ठीक अब है ये काम कैसे होता है, हाँ सिक्की का मैम पेंटिंग वो हम दिखाते हैं आपको। ठीक है, दिखाओ। हाँ अच्छा, ये फेविबॉन्ड लगा रहे हैं, लगा के फिर उसके अंदर। हाँ जी मैम, हाँ जी मैम, लगाने के बाद जितना एक्स्ट्रा पोर्शन है वो एक्स्ट्रा पोर्शन को काट देते हैं। हाँ छाट देते हैं। हाँ, उसको छाट देते हैं। अच्छा और देखिए मैम, इसका जो सीख है ना, वो सीख से ही जो डिजाइन बनता है वो आपको दिखा रहा है, वो कैसे इसमें ये बनेगा। इसका नाखून से ही टेक्निक ये क्या कर रहे हैं? वो डिजाइन बना, इसका मोरनी है, अच्छा, मोरनी नाम से जाना जाता है। हाँ, ये इसको सिक्की को, एक सिक्को को फिर वो जहाँ पे डिजाइन में देना होगा वो देंगे, वहाँ पे डिजाइन बना करके नाखून से। वो डिजाइन कहाँ लगेगा वो भी हम दिखा देते हैं आपको। हाँ पहले ये देख, तो ये सिक्की जैसे कि फ्लैट था, ये स्पाइरल बन रहा है। हाँ, अब ये यूज कर रहे हैं देखिए। हाँ, वो कमल का फूल है, वो बीच बीच में पंखुड़ी पे वही जो अच्छा डिजाइन किए हैं, हाँ, हाँ ताकि वो जो उसकी, हाँ उसकी जो खूबसूरती है वो निकल के आएंगे। हाँ, बहुत अच्छा। और ये कल्चर का ट्रेडिशनल बना रहे हैं, तो इसमें हाँ वो साड़ी का जो पल्लो है उसका वो डिजाइन निकाल रहे हैं उसी से, वो जो अभी बनाए हैं उसी से। इसमें ड्राई
की जरूरत होती है मैम, कि अगर हम कुछ बनाएंगे तो पहले उसका हमें ड्राइंग करना पड़ता है, फिर उसके बाद हमें उस डिजाइन के हिसाब से सिक का यूज करना पड़ता है। अच्छा जी अच्छा बहुत ही सुंदर। अच्छा एक चीज बताओ, जो आप जैसे आपका ये फिर मार्केट में आपको कौन देता है ये ऑर्डर? मार्केट में हम लोगों का तो अभी तो हम लोग जा नहीं रहे हैं कहीं इस लॉकडाउन के वजह से, नहीं तो हम लोगों का एग्जीबिशन में प्रोडक्ट काफी सारे बिक जाता था। अभी आपको दिल्ली में स्टेट फेयर होने वाला था नवंबर में, तो उसमें हम लोग डेमोटेशन में बुलाया जाता है बिहार पवेलियम में, तो उसमें हम लोगों का साल भर की जितनी मेहनत की हुई प्रोडक्ट रहती है वो वहाँ पे सेल हो जाती है, और उस तरह हम लोगों का प्रोडक्ट सेल होता था। गांधी मैदान पटना है, खादी मॉल है, तो उस समय हम लोग जा करके सेल करते थे, लेकिन अभी तो ऐसा है नहीं। तो अभी कुछ कुछ ऑर्डर आ जाता है हम लोगों को फेसबुक के थ्रू से, अदर कॉन्टेक्ट के थ्रू से आ जाता है। अभी हम लोगों का ओखाई पे है दिया हुआ, तो ओखाई से भी कुछ ऑर्डर आ जाता है। अमेजोन पे भी हम लोगों का फोटो अब जाने वाला है तो उससे आएगा, तो अभी ऑर्डर हम लोगों को इस तरह आ जाता है। जीविका से भी आ जाता है, जियो है हम लोगों का एशियन हेरिटेज फाउंडेशन, उससे भी आ जाता है। उपेंद्र महारथी संस्था है पटना में, उनसे भी ऑर्डर आता है। खादी मॉल से आ जाता है कुछ कुछ, तो इसी तरह आ जाता है मैम। अच्छा तो फिर मतलब ये कोविड वाला टाइम पे जैसे अभी लॉकडाउन चला और इतना ज्यादा कोई क्राफ्ट पर्सन का ऐसा सेल नहीं हुआ, आपको इसमें एक्सपीरियंस कैसा रहा, क्या एक्सपीरियंस रहा ये लॉकडाउन पीरियड में ये क्राफ्ट को लेकर? इसमें मैम ये रहा, हम लोग पहले क्या था कि ऑनलाइन समझते भी नहीं थे, तो हमें ऑनलाइन की इस लॉकडाउन में समझ आ गई और ऑनलाइन कैसे होता है उसकी जानकारी हो गई, और उससे हम लोगों का काफी सारा चेंज भी हुआ। जैसे हम लोग उसमें फोटो शूट भी नहीं कर पाते थे, कहीं भी अपना फोटो रख दिए और शूट कर लेते थे, लेकिन उसमें लॉकडाउन में हमें वो भी सिखाया गया, तो उसके भी हम लोगों की नॉलेज हो गई, और कहीं भी हम फोटो देते हैं तो उस तरह अपना शूट करके दे देते हैं, और उसी के माध्यम से हमें ओखाई में भी जुड़ने का मौका मिला। अभी जैसे अमेजोन से हम लोग जुड़ने वाले हैं तो उससे भी हम जुड़ेंगे, और इसमें हमें ये हुआ कि आप घर बैठे भी अपना काम करके देश विदेश में विदेश तक पहुंचा सकते हैं, इसमें हमें ये अच्छा लगा मैम। और जाने आने से ये भी सही है कि आप अपना, अगर ये है कि हम लोग कहीं जाकर भी सेल कर लेते हैं या वर्कशॉप देने के लिए या डेमोटेशन देने के लिए जाते हैं, लेकिन बहुत सारे महिलाएं लड़की लोग ऐसी है जो घर से निकल के नहीं जाती है मार्केट, तो उन लोगों के लिए और भी अच्छी ये बात है कि आप अपना घर में प्रोडक्ट बनाइए, जैसे हम लोग जाते हैं या ऑनलाइन देते हैं तो हम लोगों के माध्यम से सेल भी होगा, या फिर वो लोग नहीं जाएगी तो उनका भी सब प्रोडक्ट सेल हो पाएगा। तो हमें इसका एक्सपीरियंस अच्छा रहा और अच्छा भी लगा हम लोग को काम करते हुए। और इसमें ये दिक्कत थी कि हम लोगों को सितंबर तक तो कुछ था ही नहीं, अगस्त तक धीरे धीरे इसका डिमांड आ गया, दीपावली के टाइम से आने वाले हैं तो कुछ कुछ आया तो चेंज हुआ, नहीं तो हम लोग तो वैसे ही बैठे हुए थे, लगता था कि अब क्राफ्ट का कोई है ही नहीं, लेकिन अब आप लोगों से जुड़े तो अब है, जो धीरे धीरे प्रोसेस हो रहा है और अच्छा भी लग रहा है काम करते हुए। अच्छा अब कौन कौन सी फेस्टिवल के लिए मेनली आप लोग प्रोडक्ट बनाते हैं? हम लोग ये ट्रेड फेयर मैम हुआ उसके लिए, और हाँ आपका हाँ, और क्राफ्टिंग म्यूजियम है दिल्ली में उसके लिए, और हाँ दिल्ली दिल्ली हाट के लिए, और गांधी मैदान में भी होता था दिसंबर में हम लोग का पटना में, तो वहाँ पे भी बहुत सारे प्रोडक्ट सेल होता था। और सोनपुर मेला है उसके लिए भी हम लोग प्रोडक्ट तैयार करते थे, सूरज कुंड में फरवरी में होने वाला रहता था तो उसके लिए भी, इंटरनेशनल सूरज कुंड में जो मेला लगता है उसके लिए, तो हम लोग अच्छा ज्यादातर उसके लिए तैयारी करते थे, तो इस बार तो है नहीं ऐसा, तो अभी और हाँ कुछ जी हेलो राधा, मैम। हेलो सुमिता, कैन आई जस्ट आस्क राधा? एक्चुअली मैम आफ्टर दिस
हेलो हेलो आफ्टर दिस सेशन या देयर विल श्योर बी श्योर क्वेश्चन आंसर सेशन, दैट टाइम श्योर यू श्योर कैन श्योर आस्क हर। यस हेलो राधा, तो आप थोड़ा सा हाँ प्रोडक्ट, मैम। हाँ आप थोड़ा सा प्रोडक्ट दिखा दो और क्या क्या। मैंने आपका थोड़ा देखा भी था कि आप इयर रिंग भी बनाते हो और भी सारे प्रोडक्ट्स भी बनाते हो, वो थोड़ा सा प्रोडक्ट अगर आपके पास, जी थोड़ा मैम। सा दिखा दीजिए। बैग भी बनाते हैं, है ना? हाँ मैम, हम दिखाते हैं। हाँ वो थोड़ा दिखा दो। हाँ दिखाते हैं। ये मैम हो गया कोस्टर सेट। ठीक है, हाँ 6 पीस का ये सेट होता है। ये 6 पीस का कोस्टर सेट आप कितने में बेचते हो? ये 600 का है मैम। अच्छा, हाँ और भी है प्रोडक्शन। हो गया बास्केट मैम, फ्रूट बास्केट। हाँ हाँ इसका आप प्राइस भी ये बताओ। नेक्स्ट। अच्छा हाँ ये मैम, हाँ इसका जो है ना साइज, इसका जो पेन भी है वो 8 इंची का है। हाँ, हाँ और इस, हाँ इसका ये जो फैलाई है वो 14 इंची का है। अच्छा काफी बड़ा है। हाँ फ्रूट के लिए, हाँ सही है उसके लिए है। हाँ तो इसका मैम साइज है 500। अच्छा ये रोटी बॉक्स है मैम। रोटी बॉक्स, बहुत अच्छा। इस तरह ये बॉक्स सिस्टम है। ये 8 इंची इसका पेन भी है और ये जो हाइट है ना इसका 4 इंची है। अच्छा और ये बॉक्स है, स्टोरेज बॉक्स, इसमें आप अनाज भी रख सकते हैं उसके लिए हैं, या टेबल पे अपना वो चॉकलेट ये सब गिफ्ट के लिए तौर पे भी लोग लेते हैं, इस तरह है ये। इसमें ये है ऐसे, ये आपका ढक्कन हो गया, इस तरह ये इसमें बैठ जाएगा। बहुत अच्छा। और भी दिखाते हैं आपको। ये प्लेट हो गया मैम, ये हैंगिंग प्लेट और टेबल पे भी यूज करने के लिए है, इस तरह। ये छोटा है, ये 8 इंची का है। और ये फिर ऐसे हो गया। हाँ ये भी फ्रूट बास्केट, लेकिन ये सब प्रोडक्ट जो बड़ा वाला है ना, ये लोग शादी विवाह में बेटी की जब शादी होती है उसके लिए वो साथ में देते हैं, तो उसके लिए कलरफुल वाला ज्यादा देते हैं। अच्छा हाँ हाँ तो इस बहुत ही तरह का सुंदर। ये बड़ा। हाँ ये काफी बड़े हैं और अपना लोग गिफ्ट के तौर पे भी देते हैं। जी हाँ इस तरह। बहुत ही सुंदर। इसका जो है ना पेन भी मैम वो 16 8 इंची का है और ये जो है ना ये 16 इंच का हाँ है, तो ये हाँ काफी, हाँ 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 ये काफी बड़ा पीस है।
और ये भी आपका स्टोरेज बॉक्स है, ठीक है। हाँ इस तरह गुड। हाँ, ये भी 6 इंची का इसका पेन भी है और ये जो हाइट है 10 इंची का है। ये आपका ये फ्रूट के लिए है। हाँ ये कोई हाँ डिजाइनर ने ये दिया हैंगिंग के होगा लिए डिजाइन, ये आपने आप बनाए, ये कोई डिजाइनर ने बोला होगा। है। हाँ, ये डिजाइनर ने हमें बताया कि आप साब इसमें ओनली साबे ग्रास और सिक्की दिया हुआ है, पूरा हाँ साबे ग्रास है। हाँ हाँ तो उसी डिजाइनर के माध्यम से हम ये बनाए हैं, तो ये लोगों को काफी सारे पसंद भी आते हैं और हमें ऑर्डर भी आ जाते हैं। और ये वजन में भी बहुत हल्का है और दिखने में भी, इसका ये खासियत है कि दोनों तरफ ये एक जैसा दिखता है। हाँ, दोनों तरफ एक दिखता है, तो इसमें सबाई ग्रास भी यूज किया है। इसमें सादे ग्रास और ये वो जो बांधे है ना, इसमें सिर्फ हाँ बांधे हम सिक्के से। हाँ, सिक्के से ये जो बांध रहे हैं आपको सबाई दिखता ग्रास होगा के ये। साथ। हाँ। इस तरह है। ठीक है। ये भी कोस्टर सेट है, ये सिंपल हो गया मैम। हाँ सिंपल हो गया। हाँ, सिंपल वाला। इसका कम प्राइस है। हाँ, ये बॉक्स हो गया ज्वेलरी गिफ्ट के लिए, ये भी खुलता है इससे। ये पूरा नेचुरल है, इसमें कलर की कोई जरूरत नहीं है। और ये फ्लावर हो गया आपको, इसमें जो ये है ना फ्लावर, इसमें फिक्स है, ये कुछ ऐसे गिरेगा नहीं, ये वो कहीं रखेंगे तो इस तरह रहेगा। डेकोरेशन के लिए हो गया आपका। ये हैंगिंग के लिए है, ये सब प्रोडक्ट ना एक हाई पे दिया हुआ है, अच्छा उससे सब साइज, हाँ उसमें साइज कलर कॉम्बिनेशन सब कुछ उस पे है। ये आपका हैंगिंग वाला हो गया और ये इसमें, या इसमें हम तावे का ये इसका यूज किए हैं। और इसमें ये है इस तरह अच्छा हैंड पल्स। और इसमें इस तरह लॉक दे दिए हैं। और ये वजन में भी बहुत हल्का है, ये 100 ग्राम का है। 100 ग्राम इस का तरह अपना पूरा सिक्की का ही बना हुआ है। है, ये ओनली सिक्की का। और इसमें ये जो हम दिए हैं ना टांगने के लिए, ये सेबे ग्रास से रस्सी बना लिए हैं, ताकि ये, क्योंकि वो सिक्की का आप देते ना तो ये लूज नहीं हो पाता। इसमें क्या है कि आप अगर हम ऐसे ले भी लिए हैं, अगर हम ऐसे ले भी लिए तो ऐसे ये आसानी से हो जाएगा, तो इसमें ये है, आप अपना यूज का सामान भी रख लीजिए इस तरह। हाँ, इस बहुत सुंदर बहुत। तरह जी। और ऐसे टाइप का बैग आपने और बनाया है? हाँ, मैम एक हैंड पर्स हम बनाए हैं, ये मोबाइल के लिए। हाँ, मोबाइल के लिए, पैसा रखने के लिए। और इसमें ये क्या है कि हम चेन का इसमें यूज किए हैं, ये अच्छा ये चेन फिर आपने। और इस, हाँ अच्छा अंदर में हाँ कपड़ा। इस, हाँ इसमें सेफ्टी के लिए हम कपड़ा दिए हैं, ताकि वो रखेंगे तो कुछ दिक्कत ना हो ऐसे देने के लिए। अगर हम इसमें मोबाइले रखेंगे, हाँ तो ये मोबाइल के हिसाब से हम किए हैं। जैसे ये मेरा मोबाइल है तो इसमें हम दे दिए तो ये आसानी से आ गया। और ये यहाँ पे हम एक फ्लावर दे दिए हैं, लोग अच्छा अपना जो डिमांड करते हैं उस हिसाब से हम दे देते हैं। जैसे इसमें फ्लावर है, कई लोग बोलते हैं कि हमें इसमें चिड़िया दे दीजिए, तो हम चिड़िया बना करके देते हैं।
इस तरह ये हैंड पर्स के लिए हो गया। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। आपने जो दिखाया, जो बॉक्स दिखाया, ये सारे प्लास्टिक ना यूज करके ये सारे प्रोडक्ट यूज करें अगर बॉक्स के लिए, पैकेजिंग के लिए, ये बहुत अच्छा चीज है। हाँ तो मैम इसके लिए भी हम कहना चाहेंगे, मेरा ये भी उद्देश्य है कि क्योंकि ये तो मेरी सिक्की कला है, नेचुरल है, तो मैं आप लोगों को ये भी संदेश देना चाहूंगी कि मेरी जितने भी आप लोग प्रोडक्ट देखे हैं तो ये सब सिक्की घास से बनी हुई है और इसमें कोई नुकसान भी नहीं है। अगर ये तो एक सामान आप यूज कीजिए तो ये सालों साल चलेगा, मान के चलिए इसे हमें फेंकना भी है तो अगर हम कहीं फेंक देंगे तो ये मिट्टी में मिल जाएगा, तो कोई नुकसान प्राकृतिक के भी नहीं है, और अगर हम यूज करेंगे तो उसके लिए भी कोई नुकसान नहीं है। तो मैं आप लोगों को यही संदेश देना चाहती हूँ कि घर में अगर आप जैसे रोटी बॉक्स के लिए, ट्रे के लिए, कोस्टर सेट के लिए, यूजफुल है जैसे ज्वेलरी के लिए, डेकोरेटिव सामान कुछ भी आप यूज करते हैं, तो उसके बजाय आप हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट यूज कीजिए। और हम लोग का सिक्की प्रोडक्ट जो है वो भी आप लोग बॉक्स के में जो जितना यूज करते हैं उसमें आप लोग यूज कीजिए, ये हम लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। और आप लोग जो यूज कीजिएगा उसी से ये जो क्राफ्ट है और आगे बढ़ेगा और सबके सबके घर में जो रहेगा, तो जैसे आप यूज कीजिएगा कोई और देखेंगे वो भी पूछ सकते हैं कि ये कहाँ से लिए है, तो धीरे धीरे हमारा जो मार्केट है और बढ़ेगा और हम जितने महिलाएं ये काम कर रहे हैं तो हम लोग का काम करने का और प्रोत्साहन बढ़ेगा। ऑर्डर भी जैसे अभी थोड़ी बहुत आ रही है, आप लोग यूज कीजिएगा तो और काफी सारी आएगी। और मैं ये भी आशा रखती हूँ कि हम जो प्रोडक्ट दिखाएं अपना वो आप लोग दीपावली में हमारे प्रोडक्ट को पसंद करें, छोटा से छोटा है, बड़ा से बड़ा भी है तो वो आप अपना प्रोडक्ट ले सकते हैं और अपना गिफ्ट के लिए यूज कर सकते हैं, किसी को दे भी सकते हैं, बहुत यूनिक है। और ये सिक्की से हम मास्क भी बनाए हैं मैम नया, वो हम दिखाना चाहते हैं। वेरी नाइस। हाँ, इसमें हाँ मैम ये दिए हैं, फर्स्ट लेयर का कॉटन दिए हैं इसमें। अच्छा ठीक है, एक बार हाँ पहले दिखाओ। ताकि बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। ये फिर मतलब ऐसे सांस लेने में तो प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि ये इंटरलेसमेंट है ऑब्वियसली। नहीं, हाँ उसमें उसमें नहीं होती है मैम। हाँ। और ये इसका अपने प्राइस कितना रखा? इसका प्राइस कम से कम ही रखे है ताकि हम लोग को भी कुछ कम काम मिल जाए, हाँ। इसका हम लोग 250 रुपया रखे हैं मैम। अच्छा बहुत सुंदर। हाँ एक ये हो गया और एक, हाँ एक ये ऐसे गोलाई वाला बनाए हैं और अच्छा इसमें ये ना गोलाई वाला, इलास्टिक हम यूज किए हैं। हाँ एक इसमें हम इलास्टिक यूज किए हैं। ठीक हम उस लॉकडाउन में ये बनाए थे ताकि इसका भी कुछ ऑर्डर आ जाए तो हम सब मिल के अपना बनाए और कुछ लॉकडाउन में हेल्प हो जाए, इसके वजह से हम किए थे। लॉकडाउन में आपने ऑनलाइन मार्केटिंग भी सीख ली और फिर फोटोग्राफी सीख ली और ये सारे प्रोडक्ट बनाना गया। हाँ और मैम उस फोटो शूट के वजह से हमें ऑर्डर भी आई कुछ कुछ का, तो इसके लिए हम बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं। इसमें बीना मैम का बहुत बड़ा योगदान है, उसके लिए बीना मैम को हम बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं कि बीना मैम के थ्रू से ही हम इसमें भी जुड़े और हमें वो उखाई और इतना हेल्प हुआ। और ये मैम अच्छा कान का हम ये दिखाना चाहते हैं। ये हम पहने हुए भी आई है, ओनली सिक्की का बना हुआ है, इसमें सिर्फ हम ये यूज किया है लड़ी टांगने वाला, ये सिक्की। सिक्की हाँ है, बहुत सुंदर लग रहा है। अच्छा है, हाँ पेंटिंग वाला ये कलर डिफरेंस कलर में है। डिफरेंट हो गया। गुड। हाँ ये हम लंबा छोटा इसीलिए रखे हैं कि किसी को लंबा ज्यादा पसंद होता है इसीलिए, और कोई लोग छोटा लेते हैं। और ये मैम पेंटिंग का बना है कान का, सिक्की पेंटिंग अच्छा से। सिक्की पेंटिंग से हाँ बहुत बहुत सुंदर है। और हम चूड़ियां दिखाते हैं अब। और ये हम, हाँ ये हम यूज भी किए हैं अभी,
हाँ सिक्की घास से ही बनी हुई है, सिक्की घास से ही बनी हुई ये चूड़ियां हैं। अच्छा, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा प्रोडक्ट बनाया आपने, बहुत सुंदर है। ठीक है राधा, तो जी हम थोड़ा सा और बात वालाप करें कि आप जैसे आईसीडी जी जी बच्चों को जो पढ़ाया था, अभी आपने क्लास लिया है ना हाँ आईसीडी बच्चे के हाँ साथ, लिए हाँ जी इसमें आपका कैसा जी ऐसे अनुभव क्या रहा? उसमें अच्छा लगा मैम क्लास करके, और हमें ये अच्छा लगा कि मेरी जो कला है हम जो सिखाए तो वो आसानी से हमारे जो स्टूडेंट लोग थे वो आसानी से सीख पाए हमारी कला, और हम जो जैसे बताए थे वो 4-5 प्रोडक्ट भी बना लिए, और हमें ये खुशी हुई कि हमारे भी क्राफ्ट सीखने के लिए इंटरेस्टेड हैं और ये क्राफ्ट की जानकारी लेना चाहते हैं, और उसके थ्रू से भी और क्राफ्ट बढ़ा, वो भी अपना बताए कि हम सिक्की से ये बनाए वो बनाए, तो और लोगों को भी ये जानकारी जानने का मौका मिला। उसके माध्यम से भी हमें कई कॉल आया कि आप हमें सिक्की के बारे में बताइए, ये क्या है कैसे होता है, तो फिर हम उसके बारे में बताए, तो हमें ये क्लास करके बहुत अच्छा लगा। मेरा जो एक्सपीरियंस है वो हम बताए, जो हम ये काम करके आगे बढ़ना चाहते हैं और वो हम अच्छे से किए, वो हमें बहुत अच्छा लगा मैम। ठीक है, एक चीज बताओ राधा, ये जैसे आप शेप बनाते हो, ये जो प्रोडक्ट जैसे आपने बैग बनाया, ये बैग का आपने जो शेप देते हो वो कैसे आप सोच के देते हो कि ये शेप ऐसा ही? तो सेप मैम ऐसा है कि जैसे हमें ये लंबा बैग बनाना है तो इसका जो लंबाई है ये 12 इंची है और ये चौड़ाई है 4 इंची है, तो 12 4 हो गया, तो इसमें क्या करेंगे हम, इसका हम 4 इंची पे इसका स्टार्ट करेंगे, ऐसे देखिए यहाँ से ये स्टार्ट हुआ, इस तरह हुआ है, फिर ये आपका राउंड, अगर हमें इसमें चकोर देना होगा तो इसको हम ऐसे चकोर का सेप देंगे इस तरह, हाँ तो वो स्टार्टिंग में ही आ जाता है कि जैसे हमें गोलाई का देना होगा तो हम आपको स्टार्ट से गोलाई का लिए है, इसमें हमें लंबाई का देना है तो लंबाई का लिए है, फिर इसी तरह बुनते बुनते यहाँ तक पेंदी इसका हो गया, पेंदी के बाद इसको हम ये खड़ा किए, खड़ा करने के बाद इसमें ये डिजाइन यहाँ से हम निकाले ताकि ये जो हमारी ये डिजाइन भी आ जाएगी और दिखने में भी काफी खूबसूरत भी दिखेगी। ठीक है, बहुत अच्छा। और कुछ अब दिखाना चाहोगे तो और फिर हम क्वेश्चन आंसर सेशन शुरू कर दें। हाँ मैम दिखा देते हैं, ये हम दिखाना चाहते हैं मैम, ये हाथी है छोटा। बहुत अच्छा शेप है हाथी का। हाँ इसमें ऐसा है कि आप कुछ रख सकते हैं इसके लिए, छुपा अच्छा, के भी रख सकते हैं या फिर कुछ इसमें देकर बेबी किसी को गिफ्ट दे सकते हैं, और इसमें ये आसानी से लग जाती है, और इसका साइज भी हाँ आपको 4 इंची 4-5 इंची है, 4 से 5 इंची के बीच में इसका है। ठीक, हाँ ये हम दिखाना चाहते हैं, ये गणेश जी का हम फेस बनाए हुए हैं। अच्छा, बहुत सुंदर। इसमें क्या है कि ये ऊपर से डिजाइन बनाया हुआ है, हाँ ये जो है यहाँ पे नहीं, ऐसे वॉल हैंगिंग यूज हो सकता नहीं। हाँ हाँ ये वॉल हैंगिंग के लिए है, इस है। तरह के लिए। हाँ मछली, हाँ एक हम मोर भी दिखाना चाहते हैं आपको, वो नया है मोर ले। यस इसमें ये मिथिलांचल में ना लोग ज्यादा ये शादी विवाह में मैम देते हैं, और ये शुभ भी माना जाता है, और इसमें क्या है कि ये बॉक्स सिस्टम है, तो आप अपने तो ऐसे इसमें कुछ आप रख दिए फिर इसको हम बॉक्स लगा देंगे, और डेकोरेशन के लिए आप ऐसे हैंगिंग भी कर सकते हैं कहीं पे, तो उसके लिए भी ये है। ठीक है।
ठीक रहा था। बहुत अच्छा, बिल्कुल बहुत अच्छा प्रोडक्ट आपने दिखाया। सो नाउ आई विल बी रिक्वेस्टिंग ऑल द लिसनर्स हु वांट टू इंटरेक्ट विद राधा, और दे कैन डायरेक्टली आस्क राधा और टाइप इन द चैट बॉक्स सो दैट शी कैन आंसर द क्वेश्चन। आई विल बी रीड आउट द क्वेश्चन फॉर हर। सो इफ एनी क्वेश्चन इज, कोई अगर क्वेश्चन पूछना चाहते हैं राधा से तो आप भी क्वेश्चन कर सकते हैं। मेरा ये सवाल है आपसे राधा जी, जी बहुत सुंदर प्रोडक्ट्स हैं आपके, और जी मैं मैम सनी जी को भी जानती हूँ, उनके माध्यम से मैंने पहले भी काफी प्रोडक्ट्स लिए हैं। अगर आपके पास जी 500 और 1,000 पीस का अगर ऑर्डर आएगा तो आपके पास जी जी कितना आपके कारीगर का समूह है कि आप काम कर सकते हैं, और कितने दिन में उस प्रोडक्ट की डिलीवरी हो सकती है, और क्या उसकी प्राइसिंग जो भी, जैसे आपने बताया 500 रुपये कोस्टर का, वही प्राइस रहेगी या जी उस समय तो प्राइस कम होनी चाहिए, तो ये कुछ बता पाएंगे आप? हाँ मैम बता पाएंगे। पहले तो आप अगर हमें आप ऑर्डर देते हैं तो प्रोडक्ट के हिसाब से आपको हम टाइम लेंगे, क्योंकि इसमें क्या है कि कोई किसी प्रोडक्ट पे ज़्यादा टाइम लगता है और किसी पे कम लगता है, तो उस हिसाब से आपको हम टाइमिंग बता देंगे। और यहाँ पे ना 40-50 महिलाएं काम करती हैं, तो प्रोडक्ट जितना भी रहेगा वो तो आसानी से हम लोग बना के दे देंगे आपको। सिर्फ वही है कि प्रोडक्ट है कैसा, उस हिसाब से हम आपको टाइम बता देंगे। और रही कीमत की बात, तो अभी तो हम लोग का कहीं जाना आना है नहीं, तो जितना कम से कम में होगा मैं कोशिश करूंगी जो आपको दे पाऊंगी, ताकि आप भी ले पाइएगा और हम लोग को भी कुछ ना कुछ हो पाएगा इनका। ठीक है, धन्यवाद। क्या आप, जैसे अभी आपके समूह में केवल 50 महिलाएं हैं, आप और को सिखाना नहीं चाहेंगी ताकि आपका समूह भी बड़ा हो और आपको और काम मिले? नहीं मैम, उसमें हम लोग लगे हुए हैं, क्योंकि इसमें उपेंद्र महारथी शिल्प अनुसंधान संस्थान है, उसमें वो लोग भी लगे हुए हैं उस संस्था जो, ताकि हमारी गांव की जो ये परंपरा कला है ये जीवित रहे, और जितने भी घर में महिलाएं लड़की हैं जो बेरोजगार बैठे हुए हैं वो ये काम करके अपना काम कर सकते हैं। तो इसके लिए हम लोग भी लगे हुए हैं, और इधर वस्त्र मंत्रालय ये इन सब से भी कोशिश रहता है कि ये काम आगे बढ़े और सब लोग करें। तो इसमें हम लोगों का पूरा कोशिश है। हम लोग के गांव में CFC भी बन रहा है मैम, तो उसमें और भी लोगों को जोड़ेंगे हम लोग, जितना जुड़ पाएगी महिलाएं प्रमोट करेंगे, जो आप लोग कीजिए काम। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, हम आपकी पूरा सहयोग करने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद मैम। और कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं तो राधा से कर सकते हैं अभी। अभी लग रहा है कि अब कोई क्वेश्चन राधा के लिए है नहीं, तो मैं ये सेशन कंक्लूड करना चाहूंगी। स्वाति सिन्हा मैम, थैंक यू सो मच, आपने बहुत सारी चीजों में आपने हेल्प किया है, और काफी दिनों से हमारे राधा के साथ ये वार्ता करने का मन था जो आज संपूर्ण हुआ है। और राधा थैंक यू सो मच, जी मैम बहुत धन्यवाद आप इसमें आए और आप इसमें आके हमारे साथ जुड़े, और आपने बहुत सारे जानकारी दी जो हमारे लिए अच्छा रहेगा। और मैं ये भी चाहूंगी कि आपने जितना सारे प्रोडक्ट आपने बनाया है वो आपका दीपावली में, आप जैसे सोच रहे हो कि आपका मार्केट कुछ हो जाए और आप मार्केट में आपका कुछ बिके, और आप जो अच्छा सा लेके चल रहे हो कि आप बहुत सारे लेडीज को लेके आप काम करोगे और आगे आप इसका बढ़ोगे, तो उसके साथ आप इतना ज्यादा, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आपका सोच के लिए। मैं चाहती हूँ कि आप ये आप जो बना करना चाहते हो क्राफ्ट के लिए वो आपका सक्सेसफुल रहे, और धन्यवाद फिर से ये सारे नॉलेज हमें देने के लिए और इतना सारी चीजें हमें बताने के लिए। चलो थैंक यू, धन्यवाद। मैम जी हाँ मैम हाँ, मैं आप लोगों को भी बहुत बहुत धन्यवाद आभार व्यक्त करना चाहती हूँ कि मुझे ये ऑनलाइन का कुछ पता ही नहीं था। इसमें स्वाति मैम, आपका बीना मैम का बहुत बड़ा योगदान है, उसी के माध्यम से आज मैं लाइव हूँ और अपनी सिक्की कला
परंपरा दिखा रही हूँ, ताकि जो लोग भी नहीं जानते होंगे इस लाइव के माध्यम से हमें जाने होंगे और हमारी कला को भी जाने होंगे। तो इसके लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद मैम, चलो बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत योगदान है आप लोगों का मैम। धन्यवाद, अच्छे रहना, खुश रहना, सुस्त रहना, चलो ओके, धन्यवाद मैम। धन्यवाद।